Praise the blessed name of the Lord. Hallelujah. Bless you, Jesus of Nazareth. Lord, we give you praise and honor and glory, Lord. We exalt you. We bless you. Hallelujah. Magnify your name, Lord Jesus. Your name is absolutely glorious, marvelous, Lord. Your name is name above all other names. And we bless you, Lord. Bless you, bless you. Hallelujah. We worship the name. We worship Hashem. Hashem. We worship Hashem. We worship the name. Hallelujah. We worship the name. We worship the name. Hallelujah. We worship the name. Hashem. Hashem, we thank you. Thank you, Hashem. We thank you, Hashem. We thank you, Hashem. We thank you, Hashem. Thank you, Hashem. Hallelujah. Hallelujah. Sabko jai Masih ki. Shalom to everyone. Greetings to all of you in Jesus' wonderful, wonderful name. Hallelujah. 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 Tere bina Yesu koi na chara. Tere bina Yesu koi na chara. Main papi तू बच हारा मैं पापी तू बच हारा दिव्या शरण मैं तेरी औगण हारा दिव्या शरण मैं तेरी ओगण हारा मैं पापी तू बख्श हारा मैं पापी तू बख्श हारा मैं पापी यीशु बख्श मैं पापी ये सुबक्षण परमेश्वर बहुत से नए नए गीत मुझे दे रहा है और प्रार्थना करें कि इसको प्रॉपरली कंपोज करके I'm able to record them in studio and make some videos for people. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We bless your name. Hallelujah. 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 अपना मुख खोलने के समय में जहाँ भी आप और यीशु मसीह के नाम की घोषणा करें. Declare the name, Yahusha HaMashiach. Lord, I declare your name in my life, over my circumstances, Lord, over everything. The environment, I just speak your name, Lord. Your name creates my world. Your name is my lifeline. Hashem, the blessed name. Hashem, Yahusha HaMashiach. I declare your name into my life, soul, spirit, and body. Into my family, into my environment, I declare your name. Every affair of my life, everything that has been given to the Lord, given by the Lord to me, and everything that I have been that I have been made steward of, Lord, I speak your name. I speak your name, Yahusha, Yahusha HaMashiach, Yahusha HaMashiach, Yahusha, Yahusha HaMashiach, Yahusha HaMashiach.
यहोशा हमशिया, यहोशा हमशिया, डिक्लेयर योर नेम यहोशा, डिक्लेयर योर नेम, डिक्लेयर योर नेम, डिक्लेयर योर नेम, डिक्लेयर योर नेम, हालेलुया. यहोशा हमशियाक, वी प्रे फॉर योर स्पिरिट टू मूव इन कैनेडा लॉर्ड, एज दे ओपन अप द बॉक्सेस टुडे एंड गिव यू appreciation and gratitude. Let it be the true sense of appreciating the Lord. In true manner, let it be thanksgiving unto the Lord God. Lord, let your spirit move in Canada. Hallelujah. Khudavand, tera atma Canada mein kaam kare. Lord, we pray for Mr. Vinod Christian and his wife, Vinodni Christian, that you would bless them and the remnant that is in Canada. May your hand be upon them. Lord, I pray for people from Britain, your daughter Sunita Kaur and her daughter Angela Droch. Cover them all under the blood of the Lamb, precious blood of the Lamb. I cover cover them all under the precious blood of Yahusha. I invoke your name over them, Lord. Lord, I pray for Devinder Kullar, that your hand will be upon her, her husband and her family member. Lord, I also pray for Meena Kumari and Suresh, her husband. I plead your blood over them, Lord, in the mighty name of Jesus of Nazareth. Lord, I pray for Mrs. Mangat and her son, Lord. He certainly needs deliverance, that your spirit will move upon him. I pray for Mr. Balveer, Lord, Dhillon, Mr. John Dhillon. I speak your blessing over his life. And Lord, I pray for Jasveer Kaur, that your hand will heal her, Lord. I pray for Kulminder Kaur, Lord, that your spirit will rest upon her. And Lord, I pray for Ruby Sanghera and her household for your blessing, and also pray for her sister who is ailing in Punjab, Lord. I pray for your hand to be over her life in the mighty name of Jesus. I pray for Anju Masi, Lord. She has been missing us for, we don't see her. It has been several weeks, so we pray, Lord, that you would keep her under the hedge of your blood. Precious hedge of your blood. Lord, I pray for all whom I can't even remember, Lord, right now, their names. But I pray for all of them, Lord Jesus, pray for all of them. Cover them all in your blood, hallelujah. People, Lord, in Europe, Lord, some new families there. Lord, God save them in Europe. I remember them in the name of Jesus. I bless them. And Lord, I pray for your people in Australia, New Zealand, Fiji. Pray for them right now. Lord, I cover them under your blood. Lord, I pray for Sandra Ramuthar from the U.S. Pray for your blessing and other friends, Lord, in the U.S. Lord, in the North American nations, your hand will be upon them. In the Caribbean islands, Lord, different places, I pray for them. Friends in African continent, South Africa, I pray for them, Lord. And Lord, we pray for Israel, the city, the apple of your eye, the people of your covenant, your cherished possession, Lord, your peculiar people, unto whom you gave the right of adoption and the right of sonship, whom you gave, Lord, the laws, the ordinances, the decrees, the mizwah, the commandments. And Lord, whom you gave the secrets of worship, the tabernacle, the tent of Moses, and Lord, that colossal, magnificent temple that Solomon built. Lord, you gave them the privilege to worship you. Thank you, Lord. Sonship belonged to them. Patriarchs were given to them. Seers and prophets were sent unto them. Godly men, righteous men and women were sent unto them. Messengers were given unto them. Thank you, Lord, that they are your privileged people, chosen ones, Lord. Pray for their redemption, for their salvation. Khudavand, main Sahil bhai ke liye, excuse me, jo Pakistan se hain, ब्रज साहिल को तेरे लहू में छिपाता हूँ. उनके पिता के लिए खास दुआ करता हूँ कि आपका हाथ उनके ऊपर हो खुदावन.
दर्शन सिंह के लिए, उनके परिवार के लिए, अमरजीत कौर के लिए, उनके घराने के लिए, अनीता रानी के लिए, उनके घराने के लिए, हालेलुया। खुदावंद मंजीत मसीह के लिए, उनके जीवन में जो आप काम कर रहे हो, अपनी टेस्टिमनी शेयर कर रहे थे कि कैसे परमेश्वर के कलाम ने उनके जीवन को बदला है, वो फेलोशिप में जुड़ के उनके जीवन में जो बदलाव आया, बेदारी आई, प्रभु उसके लिए धन्यवाद देते हैं। ब्लेस हरजिंदर पाल एंड हिज फैमिली, साबी सुरजीत एंड हिज हाउस होल्ड। आई प्रे फॉर कृष्ण कुमार, लॉर्ड दैट योर हैंड बी अपॉन हिम। लॉर्ड आई प्रे फॉर संतोष खन्ना, दैट यू ब्लेस, ब्लेस देम, ब्लेस देयर फैमिली, देयर हाउस होल्ड लॉर्ड। ब्लेस गुरप्रीत सिंह लॉर्ड, हालेलुया, थैंक यू जीसस। लॉर्ड आई प्रे फॉर सारा, सारा, for your blessing, for your hand of blessing to rest upon her life. Lord bless Sunita Guria Kanswar, and I pray Father for the case, court case that her husband has regarding the job, that you will give them victory, Lord Jesus. Bless Abhishek Kumar Meenu, let your hand be upon him. I pray for Prince Sahota, Lord, that your spirit will be on him, Lord, that you would bless him, Jesus of Nazareth. Jesus of Nazareth. Jesus, King of Glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, I pray for new souls that are turning to you. In Australia, Lord, that your hand will be upon them, that your spirit will lead them and guide them, Khudavand. Hallelujah. थैंक यू जीसस ऑफ नाज़रेथ, तेरा धन्यवाद, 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 धन्यवाद। ब्लेस यू लॉर्ड, ब्लेस यू, ब्लेस यू, ब्लेस यू, किंग ऑफ ग्लोरी, ब्लेस यू, जीसस ऑफ नाज़रेथ, ब्लेस यू, मैग्निफाई यू लॉर्ड। लॉर्ड आई प्रे फॉर गीता, लॉर्ड दैट यू वुड ब्लेस योर डॉटर, Lord, that you will send the spirit of salvation into her life. Lord, that your angels will wield the sword against the forces of darkness that are operative in her life, particularly in the life of her husband. Lord, her husband Prahlad will get to know you. He will come to know your mighty power, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tere lahu ki jai ho. तेरे पवित्र लहू की जय, तेरे पवित्र लहू की जय, तेरे पवित्र लहू की जय। लॉर्ड ब्लेस तनुजा सेठ, दैट योर हैंड बी अपॉन हर, हर हाउस होल्ड लॉर्ड। आई स्पीक द ब्लेसिंग ऑफ अ फादर इब्राहिम ओवर हर लाइफ लॉर्ड, एंड आई प्रे फॉर मनीषा सिंघी एंड हर हाउस होल्ड, that your hand be upon her and her household, particularly over her husband, Lord. Hallelujah. Tera dhanyavaad. Tujhe jalal dete hain, aaj ki shaam tere naam ki mahima karte hain, Khudaavan. Lord, we pray for Mr. James, Dr. James, that he will know you, Lord. As this is Sandra Ramothar's prayer request, Lord, we bless you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lord, we bless you. Tere naam ki mahima ho, Yeshu Masih ke naam mein. Amen. Is Friday ko hum ek pastor seminar kar rahe hain, aur ek outreach bhi hai, aur church mein service believers ko bula rahe hain, and we are gonna bless those pastors. And we'll have fellowship meal together. Few hundred people will gather. तो उन सभाओं के लिए प्रार्थना कीजिएगा. हर वीक हम 100 के भी पास्टर्स को अलग अलग मीटिंग में गैदर करके विल स्टार्ट हैविंग पावरफुल सर्विसेज सो दैट एन इम्पार्टेशन हैपन्स टू द पास्टर्स एंड रिवाइवल रियली हिट्स द चर्चेस. तो इसके लिए प्रार्थना कीजिएगा, और इस
काम में सहयोग भी कीजिएगा, जैसे परमेश्वर आपको हिदायत करे। हालेलुया। तो हम कंटिन्यू करते हैं जो विषय हम सब्जेक्ट जिसके ऊपर हम सीख रहे हैं, द लिविंग वाटर। हालेलुया। लिविंग वाटर, जीवन का जल। यीशु मसीह यूहन्ना 7:37 में ये बात कहते हैं, मैंने आपको बताया वो जो पर्व अभी चला गया, झोपड़ियों के पर्व के आखिरी दिन ऊंची आवाज में चिल्ला के कहते हैं, जो कोई प्यासा हो मेरे पास आ, यीशु मसीह कहते हैं मैं हूं जीवन के जल का सोता, जिसे इसराइलियों ने त्यागा। यिर्मयाह नबी की पुस्तक 2:13 में इसराइलियों ने जिस चश्मे का त्याग किया, जीवन के जल के झरने का, जिसमें जिंदगी का पानी कल कल बहता है, जो जीवन देता है, चंगाई देता है, छुटकारा देता है और अनंत जीवन, कभी ना समाप्त होने वाला जीवन, यीशु नासरी है। हालेलुया। तो आपको मालूम ये जीवन के जल का झरना है जिसका नाम यीशु मसीह है। बाइबल में दो ऐसे अवसर हैं जहां पे ये जीवन का जल देने वाला अनंत सोता है, जो कभी खत्म नहीं होता, कभी समाप्त नहीं होता, इटर्नल फाउंटेन ऑफ लाइफ, यीशु नासरी। वो खुद प्यासा हुआ दो जगह, सुनिए, वो कुएं की मुंडेर पे बैठा एक स्त्री की इंतजारी करता है, ऐसा है मेरा परमेश्वर। ये मत कहिए कि उसे बड़ी भीड़ें चाहिए और वो सेलिब्रिटी पास्टर है और बड़ी भीड़ें इकट्ठी होंगी और वो बहुत महंगी गाड़ी में आएगा, सेलिब्रिटी की तरह प्रचार करके फूल उड़ाता हुआ चला जाएगा, ऐसा नहीं होगा। कुएं की मुंडेर पे एक औरत का इंतजार करता है और उस औरत का कैरेक्टर बहुत ही क्वेश्चनेबल है। कोई यहूदी उस औरत को मिलना नहीं चाहेगा। कुआं बहुत अद्भुत है बाइबल में, वेल्स के ऊपर अलग स्टडी है, इसी से ये भी करेंगे, कुओं के ऊपर बाइबल में बहुत एक्साइटिंग बातें लिखी हैं। जो वेल्स हैं, वेल्स की हमेशा दो इंटरप्रिटेशन हैं, वो भी आज मैं आपको बताऊंगा। एक भौतिक है, फिजिकल है, एक स्पिरिचुअल है। कुओं पे अक्सर शादियां होती थी इज़राइल में। वेल्स वर अ पॉइंट वेयर वेडिंग यूज्ड टू टेक प्लेस। कैसे? कुओं पे जवान स्त्रियां आती थी और कुओं पे जाके कई बार जवान अपने लिए लड़कियां ढूंढते थे। मूसा की मुलाकात ज़िपोरा से कुएं पर भी हुई, और इसहाक की कहानी कुएं से जुड़ी है, इसहाक और रिबेका। यीशु मसीह की कहानी भी कुएं से जुड़ी है। इस औरत के जीवन में 6 मर्द आ चुके हैं, 5 से शादी हुई है, 6 के संग, जैसे आजकल चल रहा है ट्रेंड, लिव इन रिलेशनशिप, क्योंकि शैतान मैरिज की इंस्टीट्यूशन को डिस्ट्रॉय करना चाहता है, लोगों को लेचरस लाइफ, डिबॉचरी, लाइसेंशियसनेस, लॉलेस जीवन देना चाहता है। और शैतान हर एक चीज की नई डेफिनेशन लाना चाहता है, मनुष्य की लाइफ की हर फासेट को रीडिफाइन कर रहा है शैतान। मैरिज की डेफिनेशन वो चेंज करना चाहता है, मैरिज की सैंक्टिटी, पवित्रता, मैरिज के अंदर जो बाउंड्री खुदा ने बांधी उन्हें तोड़ना चाहता है शैतान। सोशल रेफॉर्मेशन ला रहा है, लोगों के सोशल माइंडसेट को चेंज कर रहा है, लोगों के माइंड को एक्सेप्टेबल बना रहा है कि आपको मॉडर्न बनना है, आपको एक्सेप्ट करना है, LGBTQ इज पार्ट ऑफ लाइफ, गे, होमोसेक्सुअल, लेस्बियन, ट्रांसजेंडर, बायोसेक्सुअल, क्वीज, ये सब पार्ट ऑफ लाइफ है। लोगों का ब्रेन वॉश, जवानों का ब्रेन वॉश कर रहा है। आवाज नहीं आ रही भाई, कुछ लोग कह रहे हैं आवाज नहीं आ रही, आवाज आ रही है या नहीं आ रही है, प्लीज टेल मी। हालेलुया।
थैंक यू जीसस। आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है? बताइए, आवाज आ रही है आपको? मेरी आवाज आ रही है? मैं इसीलिए केवल ऑडियो कर रहा हूँ क्योंकि इंटरनेट प्रॉब्लम क्रिएट करता है। आपको आवाज आ रही है? बताइए मुझे। यस, हालेलुया। तो मैं आपको बता रहा था, कुएं की मुंडेर पे बैठा यीशु प्यासा है। कैसी है प्यास इसकी जो खुद जीवन के जल का झरना है, जो इटर्नल फाउंट ऑफ लाइफ है, अनंत जीवन के जल का स्रोत है, कुएं पे प्यासा है। स्त्री से कहता, मैं प्यासा हूं। स्त्रियां अपने संग थैले में एक पात्र लेके जाती थी, मिट्टी का बर्तन। वो स्त्री शायद ये सोच रही है यीशु मसीह को देख के, तू तो उच्च जाति का यहूदी है। और वो ये यीशु मसीह की उपस्थिति में आने से ही उस औरत को एहसास हो रहा है कि मेरे प्याले को बहुत पुरुषों ने अपने होठों से छुआ है, लेकिन यीशु मसीह उसे कहते हैं, मैं फिर भी तेरे प्याले को अपने होठों से छूने के लिए तैयार हूं। और यीशु मसीह प्यासे उसे कहते हैं, मुझे पानी दे। फिर उसे ही कहते हैं यूहन्ना 4:10 में कि अगर तू जानती परमेश्वर का वरदान, द गिफ्ट ऑफ गॉड, जीसस इज नॉट द रिलीजन ऑफ गॉड, जीसस इज नॉट द ट्रेडिशन, द रिचुअल ऑफ गॉड, जीसस इज नीदर अ डिनोमिनेशन ऑफ गॉड, जीसस इज द गिफ्ट ऑफ गॉड। यीशु मसीह यहोवा का, संसार के रचिता, सृष्टि के स्वामी का वरदान है। क्या आपको ये गिफ्ट मिला है? यीशु मसीह गिफ्ट को हासिल करना है। ये पर्सन है और ये गिफ्ट है, ये धर्म परिवर्तन नहीं है। इस गिफ्ट को आपने ग्रहण करना है। हालेलुया। और दूसरी मर्तबा आपको मालूम यीशु मसीह कब प्यासा है? क्रूस पे। सामरी स्त्री का पानी उसने पिया, वो प्यासा था। सामरी स्त्री के जीवन की प्यास थी उसे, फिर उसे प्यास है पूरे ब्रह्मांड की। वो कहता, मैं प्यासा हूं। हालेलुया। हम पढ़ रहे हैं जीवन के जल के कुंड के विषय में, जीवन के जल के स्रोत के विषय में, जीवन के जल के दरिया के विषय में हमने पढ़ा, जीवन के जल के चश्मे के विषय में हमने पढ़ा। आपको मालूम, सेकंड सैमुअल 23 अध्याय के 15 वचन में एक बहुत इंटेंस वॉर चल रही है, लड़ाई है, और दुश्मन की फौज बहुत जबरदस्त है आगे, और दाऊद को बहुत सख्त प्यास लगी है। तो कलाम बताता है दाऊद की सेना में बहुत तगड़े तगड़े योद्धा हैं। हिब्रू वर्ड है गिबोरीम, वो लोग हैं जिन्होंने दानवों को मारा है, 12-12, 14-14 फुट के दानवों को मारा, दैंतों को मारा है। आगे बैटल बहुत फियर्स है, लेकिन ये जवान जो जवान हैं, गिबोरीम हैं, ये उस लाइन को तोड़ के आगे निकलते हैं और अपनी जान को जोखिम में डाल के दाऊद के लिए पानी लेकर आते हैं। लेकिन आपको मालूम, राजा दाऊद उस पानी को यहोवा के आगे ऑफरिंग करके चढ़ा देता है, वो पीता नहीं है उस पानी को। राजा दाऊद किसी और पानी की बात कर रहा है, कोई ऐसा पानी है किसी और डिमेंशन में। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, आपके जीवन में ऐसे गिबोरीम चाहिए जैसे दाऊद के जीवन में थे, शक्तिशाली 3 पुरुष, ऐसे योद्धा चाहिए जो आपके लिए इंटरसीड करें, प्रार्थना करें। आपको मालूम, पृथ्वी पे प्रार्थना करने वाले बहुत कम, प्रचारक बहुत ज्यादा है इस समय। हर एक व्यक्ति इस समय प्रचार कर रहा है, कोई कमी नहीं प्रचार की। लेकिन इतना प्रचार होने के बावजूद भी परमेश्वर के काम क्यों नहीं हो रहे? आपको मालूम, जो प्रचार हम करते हैं उसके पीछे जो अग्नि है, फ्यूल है, वो प्रार्थना पैदा करती है। प्रार्थना रहित, उपवास रहित, धार्मिकता पवित्रता रहित, परमेश्वर की कुवस के रहित प्रचार है जिसका कुछ भी फल नहीं है। मैंने आपको बताया, जब यहोवा का कलाम आएगा, ड्यूटरोनमी 32:2 में लिखा है, मोरे होगा, बारिश पड़ेगी। हिब्रू वर्ड इज मोरे, विच मीन्स टीचर, विच मीन्स रेन। सिखाएगा जब यहोवा तो बारिश होगी। और मैंने आपको बताया, यरा वर्ड होगा, यरा,
ऊपर से मेघ की तरह बरसेगा, नीचे से जीवन के जल के सोते की तरह बरसेगा। तो मसीह की देह में इंटरसेसर बहुत ज़रूरी चाहिए, प्रार्थना करने वाले लोग चाहिए, कोठरी के अंदर घुस के प्रार्थना करने वाले, उपवास रखने वाले लोग चाहिए, जिनके अंदर जज्बा हो उपवास का, शक्ति हो, बल हो कि वो उपवास कर सकें। मैं शारीरिक शक्ति की बात नहीं कर रहा, मैं आत्मिक शक्ति की बात कर रहा हूँ। हालेलुया। तो गिनती की पुस्तक उसके 21 अध्याय में एक बड़ा अद्भुत वाक्य है। गिनती 21 में उसके 10 वचन से पढ़ता हूँ, सुने ध्यान से। एंड द चिल्ड्रन ऑफ इज़राइल सेट फॉरवर्ड एंड पिच्ड इन ओ बोथ। ये जो वर्ड है ना हिब्रू के, इनके बड़े डीप मीनिंग है। ट्रांसलेटरों ने इनको इंग्लिश की बाइबल में या कोई और ट्रांसलेशन में इनके मीनिंग नहीं दिए, ये बहुत डीप मीनिंग है। ओबेथ से पिच किया उन्होंने इज्जाबरीम की विल्डनस, बियाबान में पहुंचे जो मुआब से पहले है। मुआब से थोड़ा पहले ये एक जगह में पहुंचे, और अगर आप इसका 26 वचन पढ़ेंगे, इवन अन टू आरनॉन, इस जगह का नाम है आरनॉन। एक्सक्यूज एक्सक्यूज मी, आरनॉन ये बॉर्डर है मोआब और एमोराइट्स का। एक बुक है बाइबल में, आपको मालूम बाइबल के अंदर लगभग 26 या 28 किताबों का जिक्र है, उनके नाम लिखे हैं, लेकिन वो बाइबल में शामिल नहीं है वो पुस्तकें, बट देयर नेम्स आर इन द बाइबल। किसी समय आपको वो सब बुक्स के ऊपर बताऊंगा मैं। देयर आर बुक्स इन द बाइबल, बाइबल हैज मेंशन देयर नेम्स, बट दे आर नॉट इन द बाइबल। सो देयर इज अ बुक कॉल्ड द बुक ऑफ वॉर्स, एक बुक है बुक्स बुक ऑफ वॉर ऑफ जहोवा। वहां पे लिखा है ये लोग गए, वेंट ऑन टू बेईर, बेईर का मतलब होता है कुआं। सुनिए ध्यान से, हिब्रू में बेईर का मतलब कुआं। ये कुएं के पास गए और वहां पे ये वर्शिप करते हैं, आराधना करते हैं यहोवा की। हालेलुया। 14 वचन इसका पढ़ें, वेयरफॉर इट इज सेड इन द बुक ऑफ द वॉर्स ऑफ द लॉर्ड, यहोवा की लड़ाइयों की पुस्तक है एक। वट ही डिड इन द रेड सी एंड इन द ब्रुक्स ऑफ एरनॉन, एरनॉन की ब्रुक्स। और ये एरनॉन जो है, इस पर एक बार मैंने आपको संदेश दिया है, ये बड़ी खास जगह है एरनॉन। ये एरनॉन वही जगह है जब यहोशू यर्दन नदी को पार करके, जब यहोशू के आगे आगे लावी गए और लिवाइट्स के पाँव ने यर्दन के पानी को छुआ, पानी फट गए, सूखी जमीन निकल आई और इसराइल सूखी जमीन के ऊपर गया। तो क्या लिखा है कि उन्होंने जो जॉर्डन का रिवर था, जॉर्डन के रिवर के सेंटर में जाके 12 पत्थर रखे, याकूब के 12 गोत्रों के अनुसार बीच में रखे, एक जगवेदी बना दी 12 पत्थरों की यर्दन के दरिया के अंदर, और 12 पत्थर वो लोग चीफ जो लोग थे इसराइल के अपने कंधों पे उठा के ले गए, और उन्होंने कनान देश में जाके एक जगवेदी बनाई। एक जगवेदी एरनॉन के पास थी जर्दन के दरिया के अंदर, और एक 12 पत्थरों की यकूब के घराने के अनुसार, 12 गोत्रों के अनुसार इज़राइल में जगवेदी बनाई। आपको मालूम है अरनॉन कौन सी जगह है? ये वही जगह है, इसके ऊपर बहुत गहरा संदेश है, 1.5 घंटे की शिक्षा है। अरनॉन कौन सी जगह है? यर्दन में ये वही जगह है जहाँ पर यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला बपतिस्मा देता है। और इसके अगर आप नॉर्थ साइड में देखेंगे तो आपको यहोशू की पुस्तक में मिलेगा, इसके बिल्कुल नॉर्थ साइड में है आदम की सिटी, सिटी ऑफ एडम। बहुत सारे लोग पढ़ नहीं पाते, बीच में छिपा हुआ है। ये वो जगह है जहां अदन के बाग से निकाले जाने के बाद आदम बसा, और लिखा है पानी पीछे की ओर चले गए। जब याजक लोग ऐद के संदूक को लेके पानी में उतरे, बहुत तेजी से पानी आदम की नगरी की तरफ गए, शायद आदम की नगरी को धोने के लिए।
और अर्नोन वही जगह है जहां पे 12 पत्थरों की जगवेदी है। एग्जैक्टली इसी जगह यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला बपतिस्मा देता है और परमेश्वर का पुत्र यीशु मसीह उसके हाथों बपतिस्मा लेता है यहाँ आके। हालेलुया। तो यहां पे ये लोग आराधना करते हैं कुएं के पास। क्या लिखा है यहां पे 15 वचन में, एंड द स्ट्रीम्स ऑफ द ब्रुक दैट गोएथ डाउन टू द ड्वेलिंग ऑफ एयर एंड लायथ अपॉन द बॉर्डर ऑफ मोआब फ्रॉम देंस दे वेंट टू बीर विच इज द वेल वेयर ऑफ द लॉर्ड स्पेक अनटू मोसेस गैदर द पीपल टुगेदर एंड आई विल गिव देम वाटर। कुएं के पास गए जो सूखा था। हालेलुया। और यहोवा क्या कहता, मैं तुम्हें पानी दूंगा। द प्रिंसेस डिग्ड द वेल एंड द नोबल्स पीपल डिग्ड इट बाय द डायरेक्शन ऑफ द लॉ गिवर विद देयर स्टेव्स एंड फ्रॉम विल्डरनेस दे वेंट टू मत्थाना एंड फ्रॉम मत्थाना टू। तो यहोवा ने ये गा रहे थे, स्प्रिंग अप अ वेल, स्प्रिंग अप अ वेल, कुएं से पानी उछला। आपको मालूम यीशु मसीह क्या कहते हैं, यूहन्ना रचित सुसमाचार 7:37 में, जो प्यासा है वो मेरे पास आए, मैं तुम्हारी प्यास बुझाऊंगा। यीशु मसीह ये नहीं कहते जो प्यासा हो वो किसी खास चर्च में जाए। यीशु मसीह कहते हैं मेरे पास आए। हालेलुया। जीवन के जल का सोता यीशु मसीह है और वो कहता जो मुझसे पिएगा उसके अंदर से, ग्रीक वर्ड है कोइलिया, जिसका मतलब उसके गर्भ से जीवन के जल की नदियां बह निकलेंगी। और अगर आप 38 वचन पढ़ेंगे तो वहां पे आपको स्पष्ट होगा कि ये जो जीवन के जल की नदियां हैं ये पवित्र आत्मा है। पवित्र आत्मा जीवन के जल का कुंड है, जीवन के जल का स्रोत है। हालेलुया। खोदना है, इन्होंने कुएं को खोदा। आपको कलाम खोदना पड़ेगा। लोग वचन को खोदते नहीं है, सुपरफिशियल कलाम है। सुपरफिशियल समझते हैं, बस ऊपर ऊपर से पढ़ते हैं। ओ जी जनानी नु इन्ने तो लहू पैन दी बीमारी सी, ओ प्रभु दे पिछे गई, उन्हें चोगा छोया, चंगी होगी, सारे बोलो हालेलुया। जक्की दरख्त ते चढ़ गया, सारे बोलो हालेलुया। इसको खोदना है, आपको कुछ भी ऊपर नहीं मिलेगा। इस जमीन के अंदर सोना है, हीरे हैं, चांदी है, प्रेशियस मेटल्स हैं, ऊपरी थोड़ा पड़ी हुई है, ऊपर पड़ी है। कलाम में लिखा सारों ने, और वहां पे लिखा है नोबल्स ने, प्रिंसेस ने, सब ने, ये नहीं मजदूरों ने खोदा उसको। इसका 18:21 पढ़ें, द प्रिंसेस डिग्ड द वेल द नोबल ऑफ द पीपल डिग्ड इट बाय द डायरेक्शन ऑफ द लॉ गिवर। कौन है लॉ गिवर? मोसेस। लॉ गिवर है यहोवा, यहोवा का दूत, लेकिन उसका रिप्रेजेंटेटिव है वहां पे मोसेस। और वाटर स्प्रैंग फोर्थ, हालेलुया, पानी उछला। पानी उछलेगा आपके जीवन में, उछलेंगे आपके अंदर से जीवन के जल की नदियां। आपका जीवन सूखा नहीं होगा, आपके जीवन से जीवन के जल के सोते बह निकलने चाहिए। सुलेमान अपने श्रेष्ठ गीत 4:15 में क्या कहता है, वो ब्राइड है, ब्राइड के अंदर से सोते बहते हैं, गार्डन फाउंटेन है वो। हालेलुया। बाग के बगीचे के अंदर फाउंटेन की तरह है ये स्त्री, ये कलीसिया है। हालेलुया। ये कलीसिया है, ये स्त्री कौन है? ये है चर्च, कलीसिया। अब मैं आपको लेके जाना चाहता हूं, मेरे संग चलें, उत्पत्ति की पुस्तक निकालें, टर्न टू बुक ऑफ जेनेसिस, उत्पत्ति की पुस्तक। हालेलुया। उत्पत्ति की पुस्तक और उसके 21 में चलें आप, उत्पत्ति 21। हालेलुया। बहुत अद्भुत वचन है यहाँ पे जो मैं आज आपके साथ बांटना चाहता हूँ। हालेलुया। उत्पत्ति 21 में यहाँ पे हाजरा जो है वो डेजर्ट में है। कहाँ पे है हाजरा? डेजर्ट में, मरुभूमि में है। यहाँ लिखा है अगर 21:14 पढ़े, एंड इब्राहिम रोज अप अर्ली इन द मॉर्निंग एंड टुक द ब्रेड एंड बॉटल ऑफ वाटर एंड गेव इट टू हेगर पुटिंग इट ऑन हर शोल्डर एंड द चाइल्ड एंड सेंट देम अवे एंड शी डिपार्टेड एंड वॉन्डर्ड इन द विल्डरनेस ऑफ बेरशेबा। कहाँ पहुंची है? बेरशेबा में। बेरशेबा आपको मालूम है, सुबह बता रहा था, बेर का मतलब होता कुआं, बेर का मतलब कुआं, वेल।
बेर शिबा वो जगह है जहाँ कुएं हैं। शिबा का मतलब होता है सेवन, सेवन वेल्स हैं, सात कुएं हैं बेर शिबा में। और बेर शिबा वो जगह है, शिबा का मतलब होता है सेवन, सेवनिंग वन सेल्फ, जिसका मतलब शपथ खाना, ओथ लेना, सौगंध खाना, कसम खाना। यहाँ पे शपथ के, वाचा के कुएं हैं, सेवन वेल्स हैं। इब्राहिम जब निकाल देता है, भेज देता है इश्माएल को और हाजरा को, आपको मालूम इश्माएल की औलाद हैं अरब्स, अरबी लोग, और इनके अंदर वो रिजेक्शन की स्पिरिट है। क्या स्पिरिट है? वही रिजेक्शन की, बिट्रेड बाय द फादर। इसीलिए ये क्या कहते हैं कि अल्लाह बाप नहीं है, उसको बाप नहीं मानते ये, दे बिलीव दैट ही इज गॉड। इश्माएल की जो वुंडेड स्पिरिट है, वुंडेड बाय रिजेक्शन, उस स्पिरिट से पैदा हुआ है ये पंथ। और ना पिता है ना पुत्र है, इसलिए कहते हैं उसका कोई पुत्र भी नहीं है। हालेलुया। तो बेर शिबा की विल्डनेस में पहुंचती है, बेर शिबा की विल्डनेस में। हालेलुया। बेर का मतलब होता है वेल, बेर वेल, शिबा मीन्स सेवन। और आपको मालूम शिबा से ही वर्ड निकलता है शबात, शबात, शबात का मतलब सबत का दिन, सेवंथ डे, शबात शालोम जिसे हम बोलते हैं, शबात भी शिबा से निकलता है। तो विल्डनेस में है तो क्या होता है, यहां पे पढ़ें आगे। एंड वॉटर वॉज स्पेंट, 15 वचन, पानी खत्म हुआ, उसने अपने बेटे को फेंक दिया एक श्रब के पास, झाड़ी के पास। एंड शी वेंट एंड सैट हर डाउन ओवर अगेंस्ट अ वेरी गुड वे ऑफ एज इट वर ए बो शॉट। जितनी दूर तीर जाता है ना कमान से, उतनी दूर जाके बैठ गई। शी सेट लेट मी नॉट सी द डेथ ऑफ द चाइल्ड एंड शी सेट ओवर अगेंस्ट हिम एंड लिफ्ट हर वॉइस एंड वेप्ट। हेगर पुट हर चाइल्ड बिसाइड अ श्रब एंड शी वेंट लिटल बिट फार अवे, स्टोन्स थ्रो अवे, इट सेज ए बो शॉट अवे। She did not want to see the end, tragic death of her son, and she sorely wept and lifted up her voice. Hallelujah! And God heard the voice of the lad. So obviously, the little baby Ishmael also cried vehemently, and the cry reached heaven. Hallelujah! Hallelujah! God says, "My ear are not dull that I can't hear; neither is my arm short." That I cannot deliver you. The problem is neither with my arm that it has lost its vigor, nor with my ear that they have lost the hearing capacity. But prophet Isaiah in 59th chapter of book of Isaiah says, the problem lies with you. It is your iniquities. You remember I taught you that iniquities are a deep sin nature that runs deep on the inside. There are 4 different distinct Hebrew words. One is called sin, which is khata. Then there is pisha, which is transgression. But you know, the most strong word is iniquity. Hebrew word is avan. This is man's second nature. This is human nature at default. The depraved fallen nature that runs in the bloodstream, inside the DNA, inside the RNA, genome. This has become inherent human nature after the fall of man. He says it is because of your iniquities that there is a wall created, that you've been separated from me, and I can't hear you because my face is hid from you. Not that I hid it purposely, but your sin did that. Hallelujah. To aapko malum kya likha hai yahan pe, bahut gehri baatein hain, dhyan se suniyega. हालेलुया। परमेश्वर बच्चे के रोने की आवाज सुनता है। एंड द एंजल ऑफ गॉड कॉल्ड टू हेगर आउट ऑफ हेवन। दिस एंजल इज अ वेरी वेरी स्पेशल एंजल। दिस एंजल इज थियोफनी,
This angel is pre-incarnate Christ. I'm not talking about the Latter-day Saints doctrine, but I'm telling you, Hamil al-Malak, Hamil al-Adonai, that's the original Hebrew name given to this angel. This angel speaks as if Yahweh is speaking. This angel, when he appears, he talks not merely on behalf of Yahweh, but he talks as if he is the Yahweh. He is Yahweh, the Son of God. Hallelujah. Yehovah ka putter Yehovah hai ye. Hallelujah. To kya likha hai? Likha hai, yahan pe sune dhyan se. Yahan pe likha hai, swarg se usse pukara aur kaha, what aileth thee Hagar, fear not. God hath heard the voice of the lad where he is. Dar mat, Hajra. Yehovah ne bachche ki pukar ko sun liya hai. Arise, lift up the lad. उठ और क्या कर, बच्चे को उठा. हालेलुया. क्या कहता है प्रभु? अराइज, उठ, बच्चे को उठा. खुदावंद क्या कहता है? लिफ्ट अप द लैड. हिब्रू वर्ड है उठाने के लिए नाजा, NASA, नाजा. और हिब्रू वर्ड है लेक्सिकन में H5375. इब्रानी शब्द है 5375. हिब्रू कंकॉर्डेंस में नजा, NASA, नजा. बहुत सारे लोग मानते हैं यही है नाम नासा का, NASA, नासा. यही शब्द इस्तेमाल हुआ है. उसने हमारे पापों को उठा लिया. यशाया 53 के 5th वर्स में लिखा, यीशु मसीह ने हमारे पापों को उठा लिया. उसके लिए यही शब्द है नजा, NASA, नासा. यहीं से नासा का नाम दिया गया है. हालेलुया. H5375, लड़के को उठा, यहोवा परमेश्वर कहता है. और यहां पे क्या लिखा है? यहां पे लिखा है, आई विल मेक हिम अ ग्रेट नेशन एंड गॉड ओपन हर आईज. तब यहोवा ने उसकी आंखों को क्या किया? खोला. पक्का हिब्रू वर्ड है, पक्का. हालेलुया. उसकी आंखों को यहोवा परमेश्वर ने खोला. हालेलुया. परमेश्वर ने हाजरा की आंखों को खोला. किसने खोला? परमेश्वर ने. परमेश्वर ही हमारी आंखें खोल सकता है. जब परमेश्वर हमारी आंखें खोलता है, हमारी आंखों से छिलके गिरते हैं. और जब छिलके गिरते हैं तो शाऊल जैसा व्यक्ति पॉल बन जाता है. Saul becomes Paul when God touches and opens another dimensional reality. हमारी आंखों के आगे जो मिस्ट है ना, जो अंधकार है, उसे यहोवा परमेश्वर हटा देता है. एक पल में यहोवा परमेश्वर हटा देता है. हालेलुया. और क्या लिखा है? And she saw. और उसने क्या किया? अब ध्यान से सुनिएगा. यहां पे लिखा And she saw. सुने ध्यान से. And she saw a well of water. ये हिब्रू फ्रेज है बड़ी खास. जब यहोवा ने उसकी आंखें खोली तब उसने देखा. आपको दिखाई तब देगा जब यहोवा आपकी आंख खोलेगा, वरना आप सुपरफिशियल मसीही बने रहेंगे. सत्ता के ऊपर आप विश्वासी बने रहेंगे, तब तक आपके जीवन में बात नहीं बनेगी जब तक यहोवा आपकी आंखें नहीं खोलता. यहोवा आपकी आंखें खोले, इसलिए आपको यहोवा के आगे गिड़गिड़ाना पड़ेगा, रोना पड़ेगा, चिल्लाना पड़ेगा, विलाप करना पड़ेगा. जब आपका जीवन हाजरा की परिस्थिति में आएगा, सोचिए कितनी डेस्परेट होगी वो, कितने टूटे दिल वाली होगी. अपने बच्चे को मरते हुए नहीं देखना चाहती, वो भी किस वजह से? पानी की एक बूंद नहीं है पीने के लिए और बच्चा बिलक रहा है. ऐसी डेस्परेशन में जब व्यक्ति चिल्लाता है, रोता है यहोवा के आगे, तब यहोवा करुणा करता है. हालेलुया. तब यहोवा उसकी आंखें खोलता है. आपकी आंखें और मेरी आंखों का खुलना जरूर. आपको मालूम, परमेश्वर कई डिमेंशन में हमारी आंखें खोलता है. अगर मेरी काफ़ी आंखें खुली हुई हैं तो भी मेरी और बहुत सी आंखें खुलने की ज़रूरत है. मुझे और गहराई में जाने की ज़रूरत है. मेरी और ज़्यादा गहराई में आंखें खुलने की ज़रूरत है. हम सबको प्रतिदिन ये प्रार्थना करना है कि परमेश्वर हमारी अंदरूनी आंखें खोल.
यहाँ पे हिब्रू फ्रेज है आयन हा माइम, आयन हा माइम। जब यहोवा ने उसकी आंखें खोली तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा शी सॉ ए वेल ऑफ वाटर, उसने पानी का कुआं देखा। लेकिन अगर आप हिब्रू में पढ़ते हैं तो ऐसा नहीं लिखा है। जब यहोवा ने उसकी आंखें खोली शी सॉ आयन हा माइम। आपको अगर याद होगा जिस दिन मैंने आज से 3 दिन पहले ये संदेश शुरू किया था लिविंग वाटर का, तो उस दिन पहले दिन मैंने आपको बताया था यिर्मयाह 2:13 से कि लोगों ने मुझे त्यागा, मैं जीवन के जल का झरना हूं, फाउंटेन हूं। तो मैंने आपको बताया था हिब्रू में फाउंटेन के लिए 2 शब्द हैं, एक है मखौर और दूसरा है आयन। हिब्रू का जो वर्ड है आयन, आयन इंसान की आंख के जैसा होता है। हिब्रू पिक्टोरियल भाषा है, आप हिब्रू के शब्दों को देख के कई चीजें समझ सकते हो। आयन जो शब्द है अकेला शब्द अपने आप में आंख है, और आयन जब शब्द बनता है तो इसका मतलब भी होता है आंख। हालेलुया, क्या शब्द क्या मतलब होता है आंख, हालेलुया। आयन, आयन योड एन नून सफीत, आंख, हालेलुया। तो यहां पे लिखा है आयन हा माइम, उसने क्या देखा, आयन आंख भी है और आयन पानी का चश्मा भी है। देखिए वर्ड प्ले कितना जबरदस्त है। यहोवा ने उसकी आंख खोली, आयन आंख खोली, और उसने क्या देखा, आयन हा माइम, उसने कुआं नहीं देखा, उसने पानी का चश्मा देखा। आपको मालूम यहोवा परमेश्वर ने क्या किया, यहोवा परमेश्वर ने हेगर की आंखें खोली ताकि उसे डिमेंशनल रियलिटी दिखाई दें। हम एक डिमेंशन में कैद लगते हैं कई बार, 3 डिमेंशनल दुनिया में। जो 4th डिमेंशन है वो प्रेरित पौलुस कहता है, कौन हमें परमेश्वर के प्रेम की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई और गहराई, 4th डिमेंशन है अगापे में, कौन उससे दूर कर सकता है, रोमियो की पत्री 8 अध्याय में कहता है। लेकिन भाइयों और बहनों ये मल्टी डिमेंशनल दुनिया है, यहोवा ने डिमेंशनल रियलिटी में उसकी आंख खोली है। आयन हा माइम, यहोवा ने पक्का किया, पक्का आयन, पक्का आयन, उसकी आंख खोली, आयन हा माइम, फिर आयन वर्ड है आंख, आंख खोली, और आयन का मतलब है चश्मा, वेल नहीं है, वेल के लिए वर्ड होता है बियर। यहां पे जो असली वर्ड है वो है आयन हा माइम, इट्स नॉट बायर, बायर का मतलब होता है कुआं। परमेश्वर ने हाजरा की आंख खोली डिफरेंट डिमेंशनल रियलिटी में, और वो चश्मा देखती है बहता हुआ, फाउंटेन। आयन का मतलब होता है आंख, और आयन का मतलब होता है पानी का अद्भुत चश्मा, सोता, जिसमें जीवन के जल की धारा बहती है। उसको देखने के लिए रेवलेशन चाहिए, आंख का मतलब है रेवलेशन। और आपको मालूम ये रेवलेशन कौन दे सकता है, केवल यहोवा परमेश्वर, हालेलुया। आयन, आयन युद्ध नून सफीत, 3 शब्द हैं हिब्रू के, आयन युद्ध नून सफीत, आंख, और आयन का मतलब है चश्मा, जीवन के जल के कुंड हमारे इर्द गिर्द हैं लेकिन आंखें बंद है। वचन में लिखा है आंखों ने देखा नहीं, कानों ने सुना नहीं, ना इंसान के चित्त में चढ़ी, वो बरकतें नेमतें वो आशीषें जो यहोवा ने अपने प्यार करने वालों के लिए बनाई हैं। लेकिन आपको मालूम आंखें बंद हैं भाई और बहनों। यहुआ ओपन्ड अप आयन टू सी द आयन, यहोवा ने आयन को खोला आयन को देखने के लिए। जीवन के कुंड को, जीवन के जल के चश्मे को मखौर और आयन कहा जाता है। तो यहोवा हाजरा की आयन को खोलता है ताकि आयन दिखाई दे, आयन दिखाई दे, हालेलुया। हमारी आंखें, हमें प्रार्थना करनी, खुदावन मेरी आंखें खोल ताकि मुझे जीवन के स्प्रिंग, फाउंटेन, चश्मे, मखौर और आयन और बेईर दिखाई दे, खुदावन जीवन के जल के कुएं दिखाई दें। आयन का मतलब आंख, आयन का मतलब रेवलेशन, आयन का मतलब है जीवन के कुंड, जीवन के जल के कुंड।
हालेलुया। और आपको मालूम वो क्या करती है, यहाँ पे लिखा गॉड ओपन्ड हर आईज, शी सॉ अ वेल ऑफ वाटर एंड शी वेंट एंड फिल्ड द बॉटल विद वाटर एंड गेव टू द लैड, गेव द लैड ड्रिंक, गॉड वॉज विद द लैड। हालेलुया, परमेश्वर उस बच्चे के साथ था। हालेलुया। और आपको मालूम हाजरा ने क्या किया, हाजरा ने उस जगह का नाम क्या रखा? हाँ जी, हालेलुया। यहां पे लिखा है, यहां पे लिखा है बेर लखाई खायम। उसने उस जगह का नाम रखा बेर लखाई खायम, बेर लखाई खायम। बेर का मतलब कुआं होता है। बेर लखाई खायम रोई, बेर लखाई खायम रोई। बोले मेरे साथ, बायर लखाई खायम रोई, बायर लखाई खायम रोई। अब सुने ध्यान से, बायर का मतलब कुआं, जीवन के जल का। लखाई का मतलब है खायम, खायम जीवन, जीवन का, जीवन का सोता। रोई हिब्रू वर्ड है रा, जिसका मतलब होता है प्रॉफिट, नबी, जिसका मतलब होता है देखना। हालेलुया। सारा ने क्या कहा, यहोवा परमेश्वर जो सब कुछ देखता है, उसने जीवन के जल का सोता खोला है। हालेलुया। रोई वर्ड है H5869। रोई का कनेक्शन है आयन के साथ, आंख के साथ। नबी यहोवा की आंख होता है, वो देखता है, और यहोवा का मुंह होता है, और वो बोलता है जो वो देखता है। हालेलुया। बायर लखाई रोई, वेल ऑफ द लिविंग वन हु सीज मी, ये नाम उसने दिया। द वेल द फाउंट ऑफ द लिविंग वन हु सीज मी। और इसका आपको मालूम और क्या मतलब है, बायर लखाई रोई का मतलब क्या है? इसका मतलब है, ध्यान से सुने, आइन का मतलब होता है आंख, आइन लखाई रोई। यहोवा ने उसे आइन दिखाया। क्या वर्ड मैंने आपको बताया, यहोवा परमेश्वर ने उसे आइन दिखाया। हालेलुया। आइन का मतलब चश्मा, बायर वर्ड नहीं है वहां पे, आइन। लेकिन उसने उसे बायर कहा क्योंकि उसे आइन का प्रकाशन नहीं है। She doesn't understand ayin. She says bayer, but God says it's ayin. Ayin उसका खोला, revelation दिया, उसे चश्मा दिखाई दिया। आपको मालूम आंख का मतलब है देखना आत्मा में, और आंख ayin का मतलब है चश्मा। भाई और बहनों, आपकी आंख में से एक चश्मा बह सकता है, आंसुओं का चश्मा। हालेलुया। एक अद्भुत चश्मा आपके अंदर है। उस औरत ने शीशी तोड़ी और उसकी खुशबू से घर फ्रेग्रेंस से भर गया, और उसके आंसुओं की धारा यीशु मसीह के पांव पे बह रही थी। आयन हा माइम, मैंने बताया आपको, यहोवा ने उसके लिए खोला आयन हा माइम। यहोवा ने बेर हा माइम नहीं खोला, चश्मा खोला, आंखों को खोला। उसने खुली आंखों से देखा चश्मा। चश्मा और आंख दोनों का मतलब एक है, आत्मा का चश्मा और पवित्र आत्मा का प्रकाश, दोनों एक। जब तक ये कलाम का प्रकाश आपको नहीं मिलेगा, तब तक आपको भाइयों और बहनों ये चश्मा दिखाई नहीं देगा। आप सरफेस पे बाइबल पढ़ते रहेंगे, ऊपर ऊपर पढ़ते रहेंगे। मैं एक पास्टर जी से बात कर रहा था बहुत साल पहले, वो पास्टर जी मुझे बता रहे थे, उन्होंने ड्रीम देखा। उनके पिताजी बाइबल बहुत पढ़ते थे, लेकिन उनके पिताजी का जीवन बदला नहीं बाइबल पढ़ के। तो एक दिन वो बता रहे हैं कि दोपहर को उन्होंने ख्वाब देखा, ख्वाब में ये देखा कि उनके पिताजी घर के बाहर चारपाई डाल के बाइबल पढ़ रहे हैं, घंटों घंटे पढ़ते थे। और एक इंसान जा रहा है वहाँ पे, और वो इंसान बहुत सुंदर लग रहा देखने में, और वो इंसान उनके पिता से कहता है मरकुस की इंजील 17 अध्याय पढ़ो, बहुत गहरे भेद हैं उसमें। और वो उस इंसान को देखते हैं, वो जब थोड़ा सा आगे जाता है वो काला साया बन जाता है। तो पास्टर को प्रभु का रूह सपने में बताता है कि तुम्हारे पिता को शैतान
बाइबल पढ़ाता है, यहोवा का रूह नहीं पढ़ाता है। तो सरफेस पे जब आप पढ़ेंगे तो आपको कुछ नहीं मिलेगा, डिग करना पड़ेगा वेल को। हालेलुया। ये छिपा हुआ है सब तक, जब तक आप डिग नहीं करेंगे तब तक छिपा हुआ है सब कुछ। मैंने आपको बताया यकूब ने क्या किया, इसहाक ने क्या किया। इसहाक ने कुओं को खोदा, आज मैं सुबह बता रहा था आपको, खोदा तो रहबोथ मिला एंड में, जीवन के जल का मखौर मिला, जिंदगी के जल का सोता मिला उसे, और यहोवा ने उसे खुली जगह दी, ओपन स्पेस दिया, उसको बढ़ाया, यहोवा ने उसे फलवंत किया, क्योंकि उसने इसक और सितना की जगह पे झगड़ा नहीं किया, बल्कि वो आगे बढ़ गया। जो आपने लेना है ले लो, यहोवा मुझे और देगा, वो आगे बढ़ गया। हालेलुया। अब हमारा पुरखा इसहाक, 21 अध्याय पढ़िएगा उत्पत्ति की पुस्तक, उत्पत्ति की पुस्तक 21 अध्याय और उसका 18 वचन। यही हमारा पुरखा जो कुएं खोदता है, यह है निगेव के इलाके में। निगेव, निगेव का मतलब हिब्रू में होता है ड्राई लैंड, डेजर्ट, लैंड ऑफ डेसोलेशन, पार्च्ड लैंड, सूखी बंजर जमीन जहां पे पानी नहीं है, उस इलाके में है कौन? इसहाक। उत्पत्ति 21 का 18 पढ़ लीजिएगा, और उत्पत्ति 21 की 18 में क्या लिखा है, हमारा पुरखा क्या कर रहा है? 21 का 18 नहीं है, सॉरी, हमें आगे जाना पड़ेगा, वेट अ सेकेंड, वन सेकेंड, ये हम पढ़ें, इसका हम पढ़ेंगे 24 अध्याय में आइए, 24 अध्याय, और इसका हम पढ़ेंगे 24, उसका आप पढ़िए 62। देखिए अब इसहाक कहाँ आ गया है, पढ़ें Genesis 24:62, उत्पत्ति 24 के 62 में अब हमारा पुरखा इसहाक कहाँ है। एंड आइजक केम फ्रॉम द वैली, फ्रॉम द वे ऑफ द वेल लखाई रोई, कहाँ पे आ गया है यकूब? बेर लखाई रोई, जहाँ पे हाजरा थी और उसे कुछ नहीं दिखाई दे रहा था, तो परमेश्वर ने उसकी आंखें खोली और उसने क्या कहा? बेर लखाई रोई, यहोवा मेरा परमेश्वर जो मुझे देखता है, उसने मुझे जीवन के जल के चश्मे दिए हैं। अब वहाँ पे कौन पहुँचा? इसहाक पहुँच गया। ही ड्वेल्ट इन द साउथ कंट्री, वो वहाँ रहने लगा। एंड आइजक वेंट आउट टू मेडिटेट इन द फील्ड इन द इवन टाइड, इसहाक सांझ के समय क्या कर रहा है? इबादत करने के लिए गया है। कहाँ पे? बियर लखाई रोई में। इबादत नहीं है ये वर्ड, सुनिए ध्यान से, ये इबादत का हिस्सा ही है, लेकिन यकूब, लेकिन इसहाक यहाँ पे गया है मेडिटेट करने के लिए। मेडिटेट के लिए जो हिब्रू वर्ड है वो है सुआख, सुआख, वो मेडिटेट कर रहा है। सुआख का मतलब क्या है? सुआख हिब्रू वर्ड है H7742, हिब्रू लेक्सिकन में शब्द का नंबर है 7742। सुआख का बहुत डीप मीनिंग है, बहुत सारे जूश रब्बी डिवाइडेड हैं इसके ऊपर, बहुत से रिसोर्सेज हैं जिनकी आप स्टडी कर सकते हो, अकेडियन, कैलेडियन, एंशंट रूट वर्ड की स्टडी कर सकते हो, लेकिन ये जो वर्ड है बहुत डीप है। इसका मतलब है विस्पर करना, धीरे धीरे प्रभु का नाम लेना, चांट करना, टेंडरली बोलना, ऐसे आंखें बंद करके वो चांट कर रहा है, प्रभु यहोवा का नाम ले रहा है, करते करते गहरी मेडिटेशन में चला गया और दूसरी दुनिया खुल गई है। ये स्पिरिट वर्ल्ड है, आत्मा की दुनिया में जाके परमेश्वर यहोवा की आराधना कर रहा है। कौन इसहाक?
और आपको मालूम यहाँ पे लिखा है एट इवन टाइड, और आप हैरान होंगे एट इवन टाइड, और हिंदी में लिखा शाम के समय, लेकिन ओरिजिनल भाषा में ऐसा नहीं है। एट के लिए हिब्रू वर्ड है पने, पने का मतलब होता है परमेश्वर का चेहरा, पनीम पने, और ये प्लूरल वर्ड होता है यहोवा के चेहरे। कहाँ पे मेडिटेशन कर रहा है? बेर बेर खालखोई, उसी कुएं पे जो स्पिरिट रेलम का कुआं है, जो यहोवा परमेश्वर ने खोला है, यहोवा ने उसकी आंखें खोली हैं और तब उसे वो कुआं दिखाई दिया है। बेर लखाई रोई, बेर हा लखाई रोई भी कई ट्रांसलेशन में लिखा है। गॉड ओपन्ड हेगर इनटू अनदर डिमेंशन। व्हेन गॉड ओपन्स योर आईज यू आर एबल टू सी ट्रांस डिमेंशनली, you are capacitated to see the spirit world. The spirit world is so beautiful, so grander, so gigantic. I wouldn't say so complex, but it's mesmerizing world. Maybe mesmerizing is not a right word, but it's intriguing world that God created. And you are given power from above to see those heavenly realities. Abraham, our father, when God called him, Bible says in Acts of the Apostles, chapter number 7, verse number 2, Jesus showed up. Jesus appeared unto him. And Jesus says the same thing in John's Gospel, chapter number 8, in the last verses. He says, your father Abraham desired to see me, and he did see me. Jesus revealed himself to Abraham. He was Abraham, and he was idol worshipper. He didn't know the living God. So Bible says he was looking for the city whose builder is God. Use wo shahar dikhaya gaya Abraham ko jab wo Abraham tha, khoobsurat shahar jo swarg se niche utar ke aa raha prakashit vakya mein, naya Jerusalem. Abraham ke dil mein us shahar ke andar basne ki lalsa jagi. इसलिए इब्राहिम को पता लगा कि मैं तो तंबू गाड़ के जमीन पे रहूंगा, कोई बात नहीं। इस जमीन पे हम केवल सोजर्नर हैं, परदेसी हैं। एक खूबसूरत दुनिया है जो प्रभु यीशु मसीह बना रहा है। उस देश विच असा चले जाना है जिथे भुख ते प्यास होनी नहीं। उस देश दा राजा है यसू, उत्थे फिर कदे रात होनी नहीं। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। आपको अगर याद होगा, मैंने आपको एक मैसेज में बताया था, स्पिरिचुअल डोर, स्पिरिचुअल विंडो, स्पिरिचुअल लैडर और स्पिरिचुअल पोर्टल, ये कैसे खुलते हैं? राइचसनेस, जब आप राइचस जीवन जीते हैं, पवित्रता ही में चलते हैं प्रतिदिन, और आप अपने ख्यालों के ऊपर विजयी होते हैं, गंदे ख्याल नहीं आने देते, उन्हें मसीह का गुलाम करते हो, स्ट्रांग होल्ड नहीं बनने देते, उन्हें डेसिमेट करते हो, और आप अपने फ्लैश को इसकी वासनाओं सहित क्रूस पे चढ़ाते हो, डेली क्रॉस, और आप स्ट्रेट गेट से दाखिल होते हो, रोज सुबह स्ट्रेट गेट से दाखिल होते हो और तंग पथ पे चलते हो, तो आपका जीवन जब डिपॉजिट होता जाता है आत्मा में, तो आपके जीवन के द्वारा जहां आप रहते हो आपके घर में एक पोर्टल खुल जाता है, वहां से सीढ़ी लगती है और एंजल असेंड और डिसेंड करते हैं। धर्मी जीवन, राइचस लिविंग, राइचसनेस एंड होलीनेस, ये पोर्टल खोलते हैं। ये जो बियर लखाई रोई है, ये यहोवा ने खोला है, आंखें खोली हैं, बैर लखाई रोई दिखाई दे रहा है, ये स्पिरिचुअल डिमेंशन है। इसी स्पिरिचुअल डिमेंशन के पास आ गया है हमारा पुरखा इसहाक, और क्या कर रहा है? मेडिटेट कर रहा है परमेश्वर की गुडनेस पे, परमेश्वर के कलाम पे, परमेश्वर की फेथफुलनेस पे। ही इज मेडिटेटिंग किस कहाँ पे? यहाँ पे लिखा इवनिंग में, लेकिन ये असली में ऐसा नहीं लिखा है, असली में लिखा पने, यहोवा के चेहरे के आगे खड़ा हुआ है। यहोवा के चेहरे के आगे खड़ा होके वो आराधना कर रहा है, मेडिटेट कर रहा है। हालेलुया। इवन टाइड का मतलब है, एट का मतलब है पने, यहोवा के चेहरे।
अंधेरे के आगे, पता नहीं सुबह का कर रहा है, दोपहर का कर रहा है, शाम हो गई है, ही लिफ्टेड अप हिज आईज, फिर क्या करता है, अपनी आंखें उठाता है। हिब्रू वर्ड है नाजा, NASA, नासा जहां से निकला है, नाजा 5375 हिब्रू में 5375 वर्ड नंबर है। ही लिफ्टेड अप हिज आईज, अपनी आंखें उठाई। आंखें क्या है? आंखों का मतलब है आईन। आईन का मतलब क्या है? जीवन के जल का चश्मा। आपकी आंख में से वो चश्मा बहेगा, आपकी आंख खुलेगी। रोई का मतलब होता प्रॉफिट, आंख का खुल जाना, आत्मा की दुनिया दिखना, स्पिरिट डिमेंशन दिखना, एंजल दिखाई देना, आर्क एंजल दिखाई देना, कैरुबियम दिखाई देना, सराफिम दिखाई देना, ओफनीम दिखाई देना। आत्मा की दुनिया के अंदर आप इतने ज़्यादा घुस जाते हो। हालेलुया। उसकी उसने आंख उठाई, वो मेडिटेट कर रहा था। जब आप मेडिटेट करते हो ना ज़्यादा समय, आपकी आंख खुलती बहुत मुश्किल से है, क्योंकि आपकी पलकें भारी हो जाती हैं। पीपल से दैट योर आईलिड्स बिकम लाइक द आईलिड ऑफ एंजल्स। पने यहोवा के चेहरे के आगे क्या कर रहा? हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, यहोवा एलोहिम एल शद्दाई, ऐसे मंबल करके प्रस्तुत कर रहा है। सु आख वर्ड है, और आयन उठाता है। आयन का मतलब हिब्रू वर्ड है आयन युड नुन, आयन आयन युड नुन, नुन सुफीत है ये चश्मा। और सौ, और क्या लिखा है? अपनी आंखें उठाता है और एंड सौ, सौ के लिए हिब्रू वर्ड है रा, H7200 हिब्रू वर्ड है, H7200 देखना, देखा उसने दूर से, क्या देखा? कैमल्स आ रहे हैं, कैमल ऊंट आ रहे हैं, ऊंट कैमल्स के लिए हिब्रू वर्ड है H1581, और आपको मालूम क्या वर्ड है ये? गैमल मेम लामेड, गमल हिब्रू वर्ड है, गमल का मतलब कैमल, गेमल मैम लामेड, गमल। भाइयों और बहनों, आपके कैमल आ रहे हैं। मैं आपसे कहना चाहता हूं, जो जवान भाई या बहनें हैं, आप अपने जीवन में जीवन साथी ढूंढ रहे हैं, परमेश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं, आपको बेर हा कहां पे आना है? बेर हा लखोई, हालेलुया, बेर लखाई रोई, बेर हा लखाई रोई, आपको उस जगह पे आना है जहां पे जीवन के जल का चश्मा बहता है। वहां पे आके आपको क्या करना है? सुआख करना है, मेडिटेशन करना है, यहोवा के चरणों में बैठना है। जब आप जीवन के जल के चश्मे के पास बैठ के मेडिटेशन करेंगे, परस्तिश करेंगे, कहां? यहोवा के चेहरे के आगे, तब कैमल आएंगे, आपका स्पाउस बैठ के आएगा कैमल पे, आप पुरुष हो आपके लिए स्त्री भेजेगा यहोवा, आप स्त्री हो आपके लिए पुरुष भेजेगा। अगर आप अपनी मर्जियों से शादी करोगे, यहोवा को कंसल्ट नहीं करोगे, कंपल्शन की वजह से शादी करोगे, इसलिए करोगे क्योंकि अब आपकी एज हो गई है, इसलिए करोगे क्योंकि आपको बहुत रिश्तों में रिजेक्शन मिली है, आप वुंडेड हो इनसाइड, रिजेक्टेड हो, उसकी आप बाम ढूंढोगे शादी में, तो आपको बाम तो मिलेगी नहीं और हर्ट मिलेंगे। आपको शादी करनी है जब आप इंटरनली हेल्दी हैं बिल्कुल पूरी तरह। यदि आपके पास रिलेशनशिप में आपको बिट्रेयल या रिजेक्शन मिला है, आपके अंदर जख्म है, पहले यहोवा की शरण में जाइए, वो जख्म आपके बिल्कुल मुकम्मल रीति से चंगे हो जाएं। बाम ऑफ गिलियड आपके अंदर। कई बार लोग क्या करते हैं, एक रिलेशनशिप में उनको जख्म मिलते हैं, रिजेक्शन मिलती है, बिट्रेयल मिलता है, घाव मिलते हैं, वो उसकी मरहम ढूंढते हैं दूसरे रिश्ते में। वो लड़की वहाँ से निकलती है, किसी और लड़के को अपना बॉयफ्रेंड बना लेती है, उससे थोड़ा बहुत प्यार मिलता है उसे, लेकिन उसे ये नहीं मालूम होता ये प्यार नहीं है, लस्ट है, वासना है, वो उसे प्यार समझ बैठती है, वो लड़का उसे और अब्यूज़ करता है, फिर वो पहले से भी ज़्यादा वुंडेड हो जाती है। मैंने ऐसी कई लड़कियों की काउंसलिंग की दुनिया भर में घूम घूम के, जो इतनी बिटर हो गई कि पुरुषों से नफरत करती हैं। कई लड़कियों की मैंने काउंसलिंग की जिनके संग लड़कों ने ऐसे किया, उनको यूज़ किया, यूज़ एंड थ्रो कर दिया,
उसके बाद वो जख्म पे जख्म खाती गई, जख्म पे जख्म खाती गई, और वो इसी काम में लग गई, प्रोस्टिट्यूशन टाइप, जख्म पे जख्म खाती गई पुरुषों से। फिर कई तो लेस्बियन बन गई, उनको लगा कि पुरुष तो बेवफा होते हैं, एंड दे बिकेम लेस्बियंस, दे स्टार्टेड लिविंग विद अनदर वुमन और अनदर गर्ल। दिस इज हाउ डेविल प्लेज द ट्रिक विद यू, क्योंकि आप भाई और बहनों बेर बेर जो जीवन का कुंड है, जिसे मैं आयन कहूंगा, जीवन का चश्मा जो है, बेर लखाई रोई के पास नहीं आते, जहां पे आत्मा में चीजें खुलती हैं, स्पिरिचुअल डिमेंशन में चीजें, आपकी आत्मा में आंख खुलेगी, तब आपको आपका स्पाउस दिखाई देगा, और फिर उस जगह आके आपको प्रभु को ढूंढना है। इसहाक औरत नहीं ढूंढ रहा अपने लिए, प्रभु को ढूंढ रहा है, ही सीकिंग गॉड। When you are seeking a man or a woman, woman is seeking a man or man is seeking a woman, आपका ऑब्जेक्टिव ही गलत हो गया, क्योंकि प्रभु तो इन चीजों को सीख करने के लिए कहता नहीं, प्रभु कहता पहले मेरे राज्य और मेरी धार्मिकता की खोज कर। आप परमेश्वर के कलाम से बाहर हो गए जब ये काम कर रहे हैं। कई बार आप शादी करते हो कंपल्शन में आके, प्रेशर में आके, वो बहुत गलत है आपके लिए। आपको मालूम जो इश्मेल है वो कंपल्शन की औलाद है, कंपेल किया गया और वो औलाद पैदा हुई, और देखिए उसके आज भी नतीजे इसराइली लोग भोग रहे हैं। तो भाई और बहनों, पहले अपने आप को हील करें मुकम्मल तौर पे, एक रिलेशनशिप से निकल के दूसरे में जंप ना कर जाएं। कुछ लोग डिवोर्स होते हैं ना, बहुत जल्दी दूसरी शादी कर लेते हैं, पिछली लाइफ की अभी उनकी सफाई हुई नहीं है ढंग से, दूसरी लाइफ के अंदर घुस जाते हैं, इसलिए लोग कभी चंगा नहीं हो पाते, शैतान उनका पीछा कभी छोड़ता नहीं है। तो इसहाक हमारा बाप क्या कर रहा है, यहोवा के चेहरे के आगे बैठा हुआ है, पने लिखा है यहाँ पे, और वहाँ जगह पे आया जहाँ पे पोर्टल खुला हुआ है। आपको मालूम, अगर आप किसी ऐसी जगह पे जाके आराधना करोगे जहाँ पे पवित्र आत्मा का ऑलरेडी डेरा है, जहाँ पे पवित्र आत्मा ने ऑलरेडी ब्रेक थ्रू दी हुई है, आपको बहुत जल्दी रेवलेशन मिलेगा, बहुत जल्दी आपकी प्रार्थना ऊपर चढ़ जाएगी, बहुत जल्दी आपके ऊपर अभिषेक उतरेगा। आपको मालूम, पोर्टल खुदा के बंदे भी होते हैं, जो धर्मी लोग होते हैं, पवित्रताई में जीवन जीते हैं, वो चलते फिरते पोर्टल्स होते हैं जब उनके संग आप प्रार्थना करते हो। हालेलुया। तो भाई और बहनों, आत्मा की डिमेंशंस खुल जाती हैं। बेर लखाई रोई में मेडिटेट कर रहा है इसहाक, सुखा सुआख कर रहा है, और अपनी आंखें उठाता है, नाजा करता है। आंख को उठाना आत्मा में देखने का मतलब है, आइन रेवलेशन मिलता है उसे, दूर से क्या दिखता है, ही सॉ रा 7200, क्या देखा, गमल देखता है, गमल गिमल मैम लामेड, कैमल्स आ रहे हैं, आपके कैमल आएंगे, आपके ऊंट आ रहे हैं, आपकी बरकतें लेके, आपकी आशीषें लेके आ रहे हैं आपके ऊंट। हालेलुया। कहां पे है इसहाक? सूखी बंजर जमीन में है, निगेब की एरिड लैंड है, जहां जल नहीं है, जहां जीवन नहीं है, वहां पे क्या कर रहा है? मेडिटेट कर रहा है। आपको मालूम, ये जो वर्ड है सुआख, मैंने इसकी रिसर्च की, बहुत सारी ज्यूइश रिसोर्सेस कहते हैं सुआख का मतलब होता है टू वॉक विद गॉड, टू वॉक विद गॉड, यहोवा के संग संग चलना। इसहाक किसके संग चल रहा है? यहोवा के संग चल रहा है, सृष्टि के रचिता, सृजनहार यहोवा के संग। आपको मालूम, मेरे को परमेश्वर एक संदेश दे रहा, हाउ वी कैन वॉक विद गॉड, हम कैसे परमेश्वर के संग चल सकते हैं। इस पे मैं मनन कर रहा हूं, जब परमेश्वर ने ये डिश पूरी कर दी मेरे अंदर, मैं आपके साथ शेयर करूंगा। हालेलुया। वो यहोवा के संग, मेडिटेट का मतलब वॉकिंग विद गॉड, सुआख का मतलब इसहाक परमेश्वर के संग। वो औरत की तलाश नहीं कर रहा है, सुन लीजिए ध्यान से, उसे पत्नी की तलाश नहीं है, उसे यहोवा की तलाश है। जब वो यहोवा को ढूंढता है, यहोवा उसके लिए पत्नी भेज रहा है, उसके ऊंट आ रहे हैं। आप भी भाई और बहनों, बेर लखाई रोई में पहुंचिए, जहां पे ब्रेक थ्रू है, जहां पे जीवन के जल का चश्मा बह रहा है। ऐसे लोगों के संग जुड़िए, ऐसी संगति में जुड़िए जहां पे जीवन के जल के सोते बहते हैं, जहां पे फरिश्तों का डेरा है,
जहाँ पे यीशु मसीह का खून काम करता है, जहाँ पे कलाम की रोशनी बह रही है, जहाँ पे भाई और बहनों जीवन के जल के चश्मे बह रहे हैं, इजी होगा आपके लिए ब्रेक थ्रू हासिल करना वहाँ पे। जहाँ पे सब कुछ मुर्दा है, डेड है, वहाँ कुछ नहीं है, कोई रवानगी नहीं है पवित्र आत्मा की, वहाँ पे उस ड्राई लैंड में आपको कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप बियर लखाई रोई में पहुँच गए, है तो ये डेजर्ट है नेगेव का, है तो ये बंजर जमीन है, पार्च्ड लैंड है, डेसोलेट लैंड है, लेकिन यहाँ पे एक जगह पे ब्रेक थ्रू है, वो है बेर लखाई रोई। एक स्पिरिचुअल डिमेंशन खुली हुई है, एक पोर्टल खुला हुआ है यहाँ पे। हालेलुया। अब सुने, एक वचन देता हूँ आपको, प्रोवर्ब नीति वचन उसका 14 और उसका 27 वचन। यहाँ पे लिखा था, फियर ऑफ द लॉर्ड इज ए फाउंटेन ऑफ लाइफ। यहोवा का भय क्या है? जीवन के जल का चश्मा है। आपको मालूम, स्पिरिचुअली ब्लाइंड होना बैरननेस है। अगर आप स्पिरिचुअली ब्लाइंड हैं, आप कोई फल पैदा नहीं करेंगे प्रभु के लिए। स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस इज वेरी वेरी डेडली। यहोवा के भय के साए के नीचे चलें, बेर लखाई रोई के पास आएं, यहोवा के चेहरे के आगे आके मेडिटेट करें, सुआख करें, यहोवा के संग संग चले। यहोवा वो डिमेंशन को खोलेगा, स्पिरिट डिमेंशन को, जीवन के जल के सोते आइन को उठाएं। आइन का मतलब है रेवलेशन, आइन का मतलब है जीवन के जल का चश्मा, आइन का मतलब है आपकी आंखें। हालेलुया। और आपको हराइजन पे कैमल दिखाई देंगे। फादर, आई प्रे इन द नेम ऑफ जीसस फॉर योर पीपल। खुदावंद, ये तेरे कलाम की गहरी बातें, ये तेरे खजाने हैं खुदावंद, जो हमारी आंखें खोलते हैं खुदावंद। जितना इंसान के अंदर विश्वास होता है, और विश्वास इंसान का जो अनुभव होता है यहोवा के साथ, उसके द्वारा पैदा होता है। विश्वास आपकी आंख है, जितना आपका विश्वास होगा उतना ही यहोवा आपको दिखाई देगा, और उसी लेवल पे आपका जीवन होगा। आपके फेथ से ज़्यादा बढ़ के आप परमेश्वर को जान नहीं सकते। तो परमेश्वर, तेरा कलाम हमारे फेथ को बिल्ड करता है, नर्चर करता है। विश्वास यहोवा बीज की तरह देता है आपके दिल में, दिल की ज़मीन में इसे बोना है, इसे फर्टिलाइज करना है कलाम से, इसे पवित्र आत्मा का जल से सींचना है, ताकि ये बीज पौधा बने, बड़ा वृक्ष बने आपके अंदर, और आप प्रभु की पहचान में मसीह की डील डॉल तक पहुँचें, मसीह के कद तक पहुँचें। हालेलुया। खुदावंद, ऐसी कृपा करें, बेर लखाई रोई वो डिमेंशन खोलें अपने लोगों के लिए, आयन को खोलें, मखौर को खोलें खुदावंद। खुदावंद, लोगों के दिलों की ज़मीन पे मोरे करें, आप टीचर हो मोरे, आप बारिश की तरह बरसें खुदावंद। यारा करें, टोरा का यारा फ्लो करें खुदावंद आपका कलाम, हमारी जिंदगियां स्टैगनेंट ना हों खुदावंद। हालेलुया। तेरे नाम की महिमा करते हैं, तेरे नाम को जलाल देते हैं, तेरे नाम को ऊंचा करते हैं खुदावंद, यीशु मसीह के जलाली नाम में, आमीन। तो ये जो मैंने कलाम दिया है आपको, इसे फिर सुनना बार बार आपने इस वीडियो को, और प्लीज़ इस ऑडियो को शेयर करें, हर अपनी फेसबुक पे वॉच पार्टी वगैरह करें, लोगों के तक पहुँचाएँ, और इसे डाइजेस्ट करें, और यहोवा के चेहरे के आगे बैठना सीखें, सुआख करना, बेर लखाई रोई के पास पहुँचें, ताकि आपकी आंखें खुलें रूहानी दुनिया में, और आप देखें। राजा दाऊद कहता है, मेरी आंखें खोल ताकि मैं तेरे कलाम में छिपी अद्भुत चीज़ों को देखने पाऊँ। सुबह फिर आपसे मुलाकात होगी। गॉड ब्लेस यू। जय मसीह की।